अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन, उम्मीद है कि आप ठीक होंगे। माशाअल्लाह, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको हमेशा सलामत रखे। जी हाँ नाज़रीन, माशाअल्लाह आप खूबसूरत मनाजिर काबा बैतुल्लाह शरीफ के देख रहे हैं, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको हमेशा सलामत रखे। तो माशाअल्लाह बहुत खूबसूरत मनाजिर हैं। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको भी अपने घर की हाज़िरी नसीब फरमाए। माशाअल्लाह हमारे प्यारे भाई कह रहे हैं काबा दिखाओ। माशाअल्लाह हम तो अपने प्यारे हम अपने प्यारे भाइयों को रोज़ाना काबा बैतुल्लाह दिखाते रहते हैं इंशाअल्लाह ताला। या अल्लाह, जितने मोमिन मुसलमान देख रहे हैं, या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन सब को अपने घर की हाज़िरी नसीब फरमा। या अल्लाह, जितने मोमिन मुसलमान परेशान हैं उनकी परेशानियां दूर फरमा। या अल्लाह, जितने मोमिन मुसलमान हमें कहते हैं दुआओं के लिए, या अल्लाह उन सब की जायज़ हाजात पूरे फरमा। या अल्लाह, हम तो गुनाहगार है या अल्लाह, फिर भी आपका बंदा तो है या अल्लाह। या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे दुआओं को कबूल फरमा। या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, या अल्लाह करीम, अल्लाह कितना गफूर है। या अल्लाह नहीं उसका पानी तुम जहालत वाली बात नहीं है। अल्लाह हमारे दुआओं को कबूल फरमा। अल्लाह रब्बना आतिना आखिरत हसना वक़िना अज़ाबन्नार। रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रिय्यातिना क़ुर्रता अअयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीना इमामा। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। या अल्लाह, हम गुनाहगार हैं या अल्लाह। या अल्लाह, मैं तो अपना चेहरा मुबारक शीशे में भी देखने की तौफीक नहीं थी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे मेरे जैसे गुनाहगार को अपने घर की हाज़िरी नसीब फरमाता है। शुक्र है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे जिस हालत में रखा, मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जितना शुक्र करूं उतना ही कम है। मैं तो इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हर दम शुक्रगुज़ार हूँ। दुआ मैं ये तो करता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको भी अल्लाह करीम अपने घर की हाज़िरी नसीब फरमाए। नाज़रीन माशाअल्लाह, मेज़ाब रहमत से भी पानी आ रहा है। या अल्लाह, हमारे दुआओं को कबूल व मंजूर फरमाए। या अल्लाह, या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बारगाह में, या अल्लाह, या अल्लाह हमें ईमान वाली ज़िंदगी अता फरमा दे। या अल्लाह, या अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जितने मोमिन मुसलमान परेशान हैं उनकी परेशानियां दूर फरमा दे। या अल्लाह, ये नाज़रीन बहुत खुशकिस्मती है, खुशकिस्मती है माशाअल्लाह यहाँ पानी बारिश का आना। माशाअल्लाह नाज़रीन, मैं कोशिश करता है इंशाअल्लाह ये जो बारिश का पानी आ रहा है, ये अंदर कोई सफाई वाला देख के उसको मैं बोलता हूँ ये परनाले से मुझे पानी दे, मैं पीता हूँ। जी हाँ नाज़रीन, या अल्लाह, यहाँ नाज़रीन हाजी हज़रात दुआएं मांग रहे हैं ज़ोर व शोर से। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कबूल व मंजूर फरमाए अपने बारगाह में। नाज़रीन अल्लाह से दुआ है। यहाँ नाज़रीन मैं कोई गिलास देख के आता है, इंशाअल्लाह दुआ करो आपको मिल जाए, पानी पिए इंशाअल्लाह ताला।
ये हाँ नाज़रीन, यहाँ से एक कासा लेंगे। यहाँ से एक कासा ले लिया तो वहाँ जाएंगे, थोड़ा इंशाअल्लाह पानी ले आएंगे। देखेंगे कोई किसी ने भर दिया तो अंदर तो नहीं जाने देंगे नाज़रीन। तो सफाई वाले खड़े हैं, इंशाअल्लाह किसी को मिन्नत तरला करेंगे इंशाअल्लाह। एक घुट भी मिल जाए ना अल्हम्दुलिल्लाह, शिफा है अल्लाह। नाज़रीन सफाई के मनाजिर आप देख सकते हो, और शोर से सफाई जारी है नाज़रीन माशाअल्लाह। नाज़रीन ये तो अभी मैं फंस गया, नाज़रीन फंस गया मजमे में। मैं तो एक साइड पे होऊंगा, ये सफाई वाले हैं तो ये एक साइड पे होंगे कसम पे, फिर हकीम के पास ही जाएंगे ना तो फिर किसी का दिल तरला करेंगे इंशाअल्लाह। सलमाना आउटसाइड नाज़रीन, ये यहाँ नाज़रीन आप देख सकते हो। अल्हम्दुलिल्लाह आपको नहीं पड़ रही थी, जल्दी को पकड़ रही नाज़रीन। अब बारिश तो ख़त्म हो गया है माशाअल्लाह, थोड़े थोड़े अभी फुंगार आ रहे हैं। मैं कोशिश करता है पानी पिएगा इंशाअल्लाह। मैं देख मिल गया तो पानी इसी वीडियो में मैं लगा देगा इंशाअल्लाह। पानी पी रहा हूँ का अल्लाह सही है नाज़रीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको भी अपने घर की हाज़िरी नसीब फरमाए। यहाँ आगे सब कुछ खुल जाता है नाज़रीन। जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको ले आएगा ना, आपको पता चल जाएगा यहाँ इंशाअल्लाह। हम तो दुआ गो हैं आपके लिए इंशाअल्लाह। ये है नाज़रीन, ये आदमी देख सकते हो आप माशाअल्लाह, इनका बहुत बड़ा ज़्यादा माशाअल्लाह ग्रुप होता है। ये है नाज़रीन। अब मैं इंशाअल्लाह करीब हो जाऊंगा क्योंकि सफाई वाले चले गए हैं यहाँ से, तो मुमकिन है मैं हतीम के पास पहुँच जाऊंगा नाज़रीन इंशाअल्लाह ताला। तो पानी लेगा इंशाअल्लाह नाज़रीन। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपका हामी और नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।